छोड़ दीजिए, आप छोड़ दीजिए, आपको दिक्कत है। कटिंग भी ये खुद करता है। अच्छा अच्छा। देखिए वहाँ कटिंग गिर रहा है, नीचे यहाँ कटर लगा हुआ है, कटिंग खुद करता है। उठाइए, जैसे चाहेंगे वैसे कर सकते हैं इसको, ठीक है। ऐसे यानी कि बहुत चीज़ बनता है, लेकिन जितना नॉलेज है जिसको उस हिसाब से इसको चलाना है, ठीक। यही सिलाई है, पुट्टी हो गई।